हेलो एवरीवन। सो इस टाइम देख सकते हैं कि मैं आया हूँ खेतों में ब्लॉग शूट करने। तो यहाँ के नज़ारे तो माशाल्लाह आप देख सकते हैं कि काफ़ी खूबसूरत और बेहतरीन है। तो यहाँ का जो नज़ारा आप माशाल्लाह खुद ही चेक कर सकते हैं, काफ़ी बढ़िया और ख़ूबसूरत है। तो दरअसल ये शाम का टाइम और तकरीबन टाइम हुआ है, मैं आपको दिखाता चलूँ तो टाइम हुआ है 5:40। तो मैंने सोचा कि घर बैठे मैं बोर हो रहा था तो सोच लिया कि आज निकलते हैं बाहर जाके कोई अच्छा सा ब्लॉग शूट करके लेके कर लूँ। सो यहाँ मैं आ चुका हूँ और मेरे साथ मेरा दोस्त भी है, मगर वो मुझसे थोड़ा दूर है। वो भी मोबाइल लेके आया है अपने साथ, वो भी ब्लॉग बना रहा है। तो मैंने सोचा मैं यहाँ पे आऊँ और यहाँ के नज़ारे मैं आपको दिखाऊँ। तो माशाल्लाह आप देख सकते हैं ये काटन की फसल माशाल्लाह बेहतरीन है, आप देख सकते हैं। और ये जो मेरे पीछे बड़े बड़े पेड़ हैं माशाल्लाह, ये है नींबू के पेड़। और ये मैं आपको दिखाता चलूँ तो ये है नींबू के पेड़, माशाल्लाह खूबसूरत है। और इनकी जो हारी लोगों ने, यहाँ के जो हारी लोग हैं उन्होंने पटाई कर ली है। और इसमें कहीं कहीं जो ऊपर होते हैं, इसकी जो चोटी है इसके ऊपर ही हमें जो नींबू मिल सकता है। लेकिन हमारा काम क्या है कि ब्लॉग शूट करना, तो हम ब्लॉग तो शूट करने यहाँ पे आए हैं। तो इस टाइम हम चल के आपको मैं दिखाता चलूँ तो ये आप देख सकते हैं कि हारी लोगों ने, ये जो आप देख सकते हैं कि ये चावल की फसल ये अभी कच्ची है, क्योंकि हारी लोगों ने इनका जो रुम्बा कर लिया है। हमारी उर्दू और सिंधी ज़बान में हम इसको रुम्बा कहते हैं। तो आप देख सकते हैं माशाल्लाह कितना खूबसूरत और बेहतरीन। और इसके जो दूर दूर आप देख सकते हैं, जो दूर से मैं आपको दिखा रहा हूँ तो ये केलू बनानास की फसल। तो माशाल्लाह आपने देखा कि ये जो फसल है अभी ये कच्ची है और इसमें पानी भी नहीं है। मैं आपको दिखाता चलूँ तो मैं इसके नीचे चलता हूँ तो ये आप देख सकते हैं कि अभी जो ये इसमें पानी नहीं है। और आप देख सकते हैं कि काफ़ी खूबसूरत और बेहतरीन है माशाल्लाह, काफ़ी खूबसूरत। तो मैं आपको मेरा दोस्त दिखाऊं तो ये आप देख सकते हैं कि वो मुझसे थोड़ा दूर है और वो देख सकते हैं कि वो ब्लॉग बना रहा है। तो पता नहीं कि क्या सोच रहा है और कौन से किस चीज़ के फ़ोटो निकाल रहा है और कौन से ब्लॉग बना रहा है। तो माशाल्लाह चलते हैं उसके पास, देखते हैं, उससे पूछते हैं कि भाई कौन सा आज ब्लॉग बनाया है और ब्लॉग में आज क्या क्या शूट किया है। तो वीडियो को स्किप मत करना। और ये जो आप देख सकते हैं कि मेरे पीछे जो ये सूरज है, हालांकि शाम का टाइम है और सूरज जो है वो नीचे जा रहा है, मतलब कि अपनी जगह पे वो जा रहा है, नीचे उतर रहा है। तो जैसा आप देख सकते हैं माशाल्लाह शाम का टाइम अक्सर तौर पे माशाल्लाह बेहतरीन होता है ब्लॉगिंग के लिए। तो मैंने सोचा कि आज मैं जाता हूँ ब्लॉग शूट करने। तो फिर मैंने मेरे दोस्त को फ़ोन किया कि चल भाई आजा, चलते हैं ब्लॉग बनाने। तो मैं यहाँ नीचे आ गया और माशाल्लाह काफ़ी बेहतरीन और ख़ूबसूरत है। तो देख सकते हैं कि मेरा दोस्त जो है वो फ़ोटो निकाल रहा है माशाल्लाह, देख सकते हैं। मैं आपको करीब से दिखाऊंगा। ये आप देख सकते हैं कि मेरा दोस्त जो है अभी तो व्लॉगिंग शूट कर रहा है। तो माशाल्लाह, तो ऐसी वीडियो के साथ मिलेंगे। अगर ब्लॉग पसंद आया तो प्लीज़ लाइक, कमेंट और सब्सक्राइब तो लाजमी कर दें। सो वीडियो अगर पसंद आया तो प्लीज़ थोड़ा सपोर्ट दिखा दें। तो ऐसे वीडियो के साथ मिलेंगे। सो खुदा।